एम एस धोनी को हेलीकॉप्टर शॉट इस आदमी ने सिखाया था। एम एस धोनी का हेलीकॉप्टर शॉट पहली बार 2005 में फेमस हुआ जब इन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ 148 रन मारकर पहली सेंचुरी बनाई थी। लेकिन एम एस धोनी द अनटोल्ड स्टोरी में हमने देखा इस शॉट को एम एस धोनी के एक बचपन के दोस्त ने इन्वेंट किया था और इनका ये दोस्त एम एस धोनी के साथ झारखंड रणजी टीम का हिस्सा भी था, लेकिन फैमिली रेस्पॉन्सिबिलिटी की वजह से ये ज्यादा देर तक क्रिकेट नहीं खेल पाए। एम एस धोनी के दोस्त हेलीकॉप्टर शॉट को थप्पड़ शॉट कहते थे और इसे सिखाने के बदले एम एस धोनी अपने दोस्त को समोसे खिलाया करते थे। एम एस धोनी के इस दोस्त का नाम था संतोष लाल, लेकिन 2013 में संतोष लाल पैनक्रेटाइटिस नाम की बीमारी से लड़ रहे थे। एम एस धोनी ने इनके लिए एक एयर एम्बुलेंस भी भेजी थी जिससे कि संतोष लाल रांची से दिल्ली आकर ट्रीटमेंट करवा सकें, लेकिन खराब मौसम की वजह से इनका हेलीकॉप्टर वाराणसी में लैंड हुआ और यहीं संतोष लाल ने अपनी जान खो